पार्ट 2 देखने से पहले पार्ट 1 को गौर से देख लीजिए। इस डॉगी के लिए क्या लाया है जो उनके मालिक बच्चे सो रहे थे उसको उठाकर कैसे ही केंगेरू खाने के लिए जा रही थी। दोस्तों आगे क्या हुआ वह देखने से इस वीडियो को आप भी एक लाइक और एक सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस वीडियो का मजा ही अलग था। दोस्तों लास्ट में तो इसको भी कुछ केंगेरू मिलना है बाद में, और देख पाओगे पत्तों में कितना चेकिंग रूम मिलेगा, क्योंकि इस डॉगी का तो खाना ही बहुत शानदार मजेदार मिल रही है, क्योंकि बहुत ही खूबसूरत लगा और सभी लोगों ने मिलकर खाने लगा।